अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप सब जानते हो, मेरा नाम है सैयद नकी। और सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। ये देखें, ऐसा मौसम, ओ माय गॉड। ये देखें, बारिश हो रही है और अनवर साहब को चाय लाने के लिए भेजा मैंने। और ये देखें, हाय हाय हाय, मोहम्मद अब्दुल रऊफ़ स्वीट। ये देखें, बारिश हो रही है फुल टाइम। 3 डिग्री है दुबई में। ओह माय गॉड। ये जलेबियाँ और गरम गरम समोसे और ये भाई की प्यारी स्माइल। और इसके साथ गाजर का हलवा। और अभी इसके साथ हमने जो काम करना है वो सोच है, आपकी सोच। आपको इस वीडियो में मज़े मज़े के सिनेमैटिक्स दिखाए जाएंगे। अनवर साहब, अनवर भाई चाय ले आए हैं। चाय दे रहा ले। अच्छा, आपको एक मजे मजे की सिनेमैटिक्स दिखाएंगे, स्लो मोशन। ये दुबई के ऐसे करके आया है। और आपको मज़ा ना आया तो पैसे वापस। ओके, बाय। फ्रीदमा अनवर भाई क्या खाएंगे? स्पेशल पाकिस्तानी समोसा चाट। हाय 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 हाय। ओह ओह।